कौन से भी एसी में अगर वाइब्रेशन का साउंड आ रहा है या फिर एसी में आवाज़ आ रही बोल के कंप्लेंट दिया समझो कस्टमर, तो सबसे पहले मैं क्या चेक करता हूँ, सर्विस प्रॉब्लम है क्या बोल के। क्योंकि सर्विस प्रॉब्लम रहा तो भी इसमें फर ऐसा जो है हवा रुक रुक के आती, उसका भी साउंड आता। सेकेंडरी में क्या चेक करता हूँ, कुछ ब्लोर जो है इधर उधर टच हो रहा क्या। अब टच होने की वजह से क्या रहा था, कभी स्क्रू लूज हो जाता ब्लोर में का, या कभी जो है मोटर की बेरिंग का भी साउंड रहता। तो इस वजह से क्या है, स्क्रू लूज कर लेके खाली जो है एम्प्टी मोटर चला के चेक कर लेता हूँ, फिर जो है ब्लोर जो है आराम से फिरा के चेक कर लेता हूँ। उसके बाद में क्या रहता है मेरे को प्रॉब्लम, ये बुश का रह सकता है। ये बुश के अंदर जो है गुंडी रहती है, वो गुंडी जो है ख़राब हो गई बोले तो उसको पलटा के लगा सकते हैं, बुश रिप्लेस कर सकते हैं। तो ये इसकी वजह से भी जो है अपने को एक प्रॉब्लम आता। तो ऐसे ही रहता समझो, लाइन से ऊपर से आए बोले तो नीचे तक अपने को प्रॉब्लम मिल जाता। तो ऐसे ही मैं चेक कर दूँ। आप लोग कमेंट्स में बताओ आप लोग कैसे चेक करते।